जनसाली से बालू वाया आईटीआई आवाजाही के लिए बंद मार्ग 4 दिन में बहाल कर दिया जाएगा। इसकी जानकारी सोमवार को दी गई। यहाँ स्पष्ट कर दें कि इस मार्ग पर पड़ने वाले आईटीआई पुल की मरम्मत कार्य के चलते ही ये मार्ग वाहनों की आवाजाही के लिए बंद हुआ है। पुल की स्थिति ठीक नहीं थी, इसलिए पुल का मरम्मत कार्य शुरू किया गया है। बहरहाल इस कार्य को बेहतर ढंग से निपटाने के लिए लोगों से सहयोग की अपील की गई है। काम चल रहा है, 4 दिन के बाद खोल दिया जाएगा। लोगों का काफी सहयोग मिला है हमें ये करने में, और काफी तेजी से चल रहा है। देर तक सवेर तक कर रहे हैं। इस कार्य को अच्छे ढंग से करा जा रहा है। जब भी टाइम लग रहा था एकदम नया पुल दिखेगा जी, बिल्कुल बढ़िया दिखेगा नया।